एक अगर जो आपको पशु आपको देखना है कि हमारा जानवर गाभिन है नहीं है, सबसे एक जो हमारे पुराने जैसे लोग हमारे लोग देखते थे, पुराने बूढ़े बुजुर्ग जो लोग देखते थे, वो सबसे पहले देखते थे गाय का मूत्र द्वार। अगर ये सुकड़ा हुआ है, इसमें शाइन नहीं है, इसमें चमक नहीं है, इसका मतलब है तो हमारा गाय जो पशु है वो गाभिन है। इसमें जैसे अगर शाइन आएगी, इसमें ढीलापन आएगा, इसका मतलब है हमारा पशु खाली है सब। अच्छा, अभी जैसे सेलिंग से आ रही है, स्वेलिंग आ रही है। हाँ। ये स्वेलिंग आ जाएगी, इसके बल्बा लिप्स के ऊपर से, बल्बा लिप्स बोलते हैं, बल्बा लिप्स पे स्वेलिंग आ जाती है। ठीक है। अच्छा। ये सबसे पहले आपको दूर से दिख जाएगी कि हमारा जानवर इस समय ब्यांत में नहीं है, खाली है, ना ही कंसीव है जानवर।